आज हम आपको बता रहे हैं मुल्तानी कूका कफ सिरप के बारे में। ये उन लोगों के लिए होती है कफ सिरप जिनको खांसी की समस्या है, पुरानी खांसी है, काली खांसी, बड़े बुजुर्गों को बहुत ज़्यादा खांसी होती है, मलगम आता है, उन लोगों के लिए होती है मुल्तानी कूका कफ सिरप। लेने का सही तरीका एक ही ढक्कन सुबह से हम नॉर्मल गुनगुने पानी से आप मुल्तानी कूका कफ सिरप को ले सकते हैं। एंड 10 साल से कम उम्र के बच्चे आधी चम्मच सुबह से हम नॉर्मल गुनगुने पानी से आप कूका कफ सिरप को ले सकते हैं। खांसी की समस्या को जड़ से खत्म करे मुल्तानी कूका कफ सिरप। कूका कफ सिरप प्योर आयुर्वेदिक कफ सिरप है, नो साइड इफेक्ट, खांसी को करे जड़ से खत्म।